अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज़ उमैर हियर फ्रॉम bytespeaker.com। सो गाइस, आज हमने 4,40,000 के बजट में सिस्टम तैयार किया है जो कि फीचर करता है Core i7 13700K प्रोसेसर। और ग्राफिक कार्ड हमने यहाँ पर यूज़ किया है RTX 3080 10 GB। सो प्रोसेसर पे चलेंगे। सबसे पहले जो प्रोसेसर है वो कॉस्ट करता है 1,05,000 का। ये ट्रे पैक प्रोसेसर आता है, 10 मंथ्स इसकी वारंटी के साथ आता है। ये मदरबोर्ड जो हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है MSI का है B760 टोमाहॉक वाईफाई मदरबोर्ड है। DDR5 सपोर्टेड है ये मदरबोर्ड, और इसमें वाईफाई 6E का भी इसमें ऑप्शन आती है। और हमें साथ साथ इसमें ब्लूटूथ को भी देखने का ऑप्शन मिल जाता है। ये कॉस्ट करता है 69,500 का। रैम हमने यहाँ पर इस्तेमाल की है XPG लांसर ब्लेड 6000 MHz 32 GB, जो कि आप लोग पहले भी देख चुके होंगे। 37,000 रुपीज़ इसकी कॉस्ट करती है ये। NVMe हमने यहाँ पर इस्तेमाल की है क्रूशल की T500 NVMe इस्तेमाल की है 1 TB। ये कॉस्ट करती है 29,000 रुपीज़ की। पावर सप्लाई हमने यहाँ पर इस्तेमाल की है XPG की काइबर 850 वाट 80+ गोल्ड पावर सप्लाई इस्तेमाल की है, जो कि 27,000 की कॉस्ट करती है। कूलर यहाँ पर हमने इस्तेमाल किया है डार्क फ्लैश का है DX360 19,500 के साथ आता है। ये चेक वारंटी के साथ आता है ये कूलर जो है। और आप लोग देख सकते हैं कि कूलर भी यहाँ पर हमने लगाया हुआ है, कितना प्यारा ये इन्फिनिटी लुक भी दे रहा है जो कूलर है। ग्राफिक कार्ड हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है RTX 3080 जोटेक का एम होलो ग्राफिक कार्ड है ये। और फैंस की अगर बात करें, फैंस जो है वो हमने रेड ड्रैगन का एम्बर फैन इस्तेमाल किया है। और बड़े एलिगेंट लुक है। वाइट बिल्ड ये हमने सिस्टम तैयार किया है, वाइट में ये फैंस हैं। वाइट में ये भी एक फ़ैन इस्तेमाल किया हमने। वाइट में कूलर है हमारा। ठीक है, ग्राफिक कार्ड की जो प्राइस है वो है 1,35,000 इसकी प्राइस है। जो पूरा ये जो बिल्ड है ये अराउंड बना है 4,40,000 के बजट में तैयार हुआ ये। इस गेमिंग का इस पीसी का जो मकसद है वो सिर्फ प्रोडक्टिविटी है, रेंडरिंग एडिटिंग के जैसे इन्होंने सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करने हैं। अगर आपने भी सिस्टम तैयार करना हो तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा जो व्हाट्सएप नंबर है वो है 0321463922। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।